वेलकम दोस्तों। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी ऐप जिससे आप वॉलपेपर्स, रिंगटोन्स और गेम्स डाउनलोड कर सकते इजीली। वैसे तो गेम्स आपको प्ले स्टोर, मगर मैं आपको कुछ एक ऐसी ऐप के बारे में बताने वाला हूँ और इस ऐप का नाम है Zedge वॉलपेपर्स एंड रिंगटोन्स। तब आपको पॉपुलर वॉलपेपर्स भी देखने को मिल जाएंगे और आपको बहुत खुशी होगी कि आप पहले उन्हें अपने फ़ोन में इंस्टॉल करोगे। यहाँ पे कई वॉलपेपर्स हैं, रिंगटोन्स हैं, आइकन्स हैं, विजेट्स हैं और लाइव वॉलपेपर्स भी आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। 1000+ मतलब 1000 से भी ज़्यादा गेम्स वॉलपेपर यहाँ आपको मिल जाएंगे। अगर आपको किसी वॉलपेपर को सर्च करना है तो यहाँ सर्च बार में दबाइए और यहाँ पे आप सर्च कीजिए कुछ भी, कोई वॉलपेपर को आप सर्च कीजिए। यहाँ पे आपको कई तरह के रिंगटोन्स आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। यह आपको प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा। तो प्ले स्टोर पर चलते हैं। तो यहाँ मैं अपने ओपन कर दिया अपना प्ले स्टोर। यहाँ पे आपको सर्च करना है ZEDJ, बस बाकी का कम प्ले स्टोर पर छोड़ दीजिए। ZEDG आपको सर्च करना है, ZEDG। ये थोड़ा वक्त लेगा मगर आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको आ रहा होगा Zedge रिंगटोन्स एंड वॉलपेपर्स। देखिए 100 मिलियन लोगों ने इसको डाउनलोड किया और 4.6 इसकी रेटिंग है। तो यहाँ से आप रेट कर सकते हैं कि आपको पसंद है कि नहीं। ये तो कुछ स्क्रीनशॉट्स हैं। है ना। तो दोस्तों, अगर आपका ये शॉर्ट वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो यार हमारे चैनल को, और घंटे को जरूर दबाना, जिससे क्या होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँगा आपको नोटिफिकेशंस की मिल जाएगी। थैंक्स।